हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। मैं विनोद स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल ऑटोटेक जुगाड़ में। तो आज हमारे पास एक सीएनजी गाड़ी आई है। सीएनजी गाड़ी आई है और सीएनजी गाड़ी के अंदर जो 1109 गाड़ी है गैस वाली वो है। तो इसके अंदर ये हो रहा है दोस्तों कि इसमें एक चेक बत्ती आ रही है और गाड़ी दब रही है और थोड़ा साउंड है जो उसका चेंज हो रहा है। तो जैसे ही अपन गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करने के बाद देखो चेक बत्ती इसमें आपको दिख नहीं रही है, थोड़ा धूप के कारण इसमें साफ नहीं आ रहा है। तो इसके अंदर जो साउंड है जो थोड़ा चेंज हो रहा है। ये साउंड थोड़ा इसका चेंज इसलिए हो रहा है क्योंकि इसमें जो 27 का जो मैनिफोल्ड है वो कहीं से क्रैक हो गया, उसकी वजह से थोड़ा फटा रही है गाड़ी। पर इसके अंदर जो बत्ती आ रही है वो अपन लैपटॉप लगा के चेक करेंगे। तो सबसे पहले अपन इसमें लैपटॉप लगा देंगे। लैपटॉप कनेक्ट करने के लिए दोस्तों जो भी अपने पास जो TDS टूल है टाटा का उसे ओपन कर देंगे। और ओपन करने के बाद दोस्तों अपने को कुछ चेक करना होता है, जैसे गाड़ी फेस 2 है या फेस 1 है, वो भी आप अच्छे तरीके से चेक करके लगाना है। तो इसमें जो गाड़ी है जो अपने पास CNG वाली वो RD में है। जो फेस 2 गाड़ी है वो दोस्तों RD में कनेक्ट होती है और छोटी गाड़ी है अपने पास तो ये ILCV में होगी RD में। उसके बाद CNG सेलेक्ट करेंगे या डीजल है तो डीजल, CNG कनेक्ट करते ही तो बाकी ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में अपन नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये EMS है, इंजन मैनेजमेंट सिस्टम, इसके ऊपर क्लिक करते ही अपने जो है लैपटॉप कनेक्ट हो जाएगा। और लैपटॉप कनेक्ट होने के बाद दोस्तों आप ये देख सकते हो जो अपने कॉल कोड जो है P0302 आ रहा है। और जैसे ही अपन इसको क्रिएटिव एक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा। इसका जो किस वजह से आता है इसको अपन बड़ा कर देंगे जिससे आपको अच्छे से अपन पढ़ सके उसको। तो जैसा कि आप ये देख सकते हो 2 नंबर सिलेंडर मिसफायर का इसमें बता रहा है, ठीक है। तो अपन इसको नीचे करेंगे और स्टेप बाय स्टेप चेक करने की बताएगा कि अपन क्या क्या इसमें चेक कर सकते हो। तो जैसा कि आप पहला स्टेप से और सेकंड स्टेप, थर्ड स्टेप से लेकर 6 तक जो भी अपने इसमें प्रॉब्लम होती है वो बता देता है, भाई ये चीज़ें चेक कर लो। और दोस्तों आप ही मेरी तरह अगर इंग्लिश में अगर कमज़ोर हो तो इसको स्क्रीनशॉट लेके आप गूगल के ऊपर ट्रांसलेट करके आप इसका हिंदी अनुवाद कर सकते हो। और बाकी अपने को थोड़ा एक्सपीरियंस है इसकी वजह से अपन इसको चेक कर सकते हैं। और जो इसमें बता रहा है कि जो इसका गैप होना चाहिए स्पार्क प्लग का, वो गैप है जो 0.6 mm तक आना चाहिए। तो अपन स्पार्क प्लग को खोल के इसको चेक कर लेंगे कि इसमें गैप सही है या नहीं है। और उसके बाद में अगर स्पार्क प्लग में कोई प्रॉब्लम होगी तो उसको अपन चेंज करेंगे। तो चलिए खोलते हैं स्पार्क प्लग। भैया वही तो चेक करते जैसा कि हैं आप कि इसमें देख दिक्कत सकते हो क्या दोस्तों है। ये जो स्पार्क प्लग इसके लगे हुए हैं और जैसे अपन हिला रहे हैं इसको तो ये हिल नहीं रहा है, बिल्कुल सही है। कल चारों चेंज है इसके। हो सकता है कि लूज़ पॉइंट की वजह से भी हो जाता है। तो इसमें कपलर भी सही है और लूज़ पॉइंट भी नहीं है। तो अपन इसको 5 की एलेंकी से इसका ऊपर का बोल्ट खोल के, तो कपलर भी लूज़ नहीं है, खोलेंगे। और ये 16 की गोटी से दोस्तों इसको इस पर प्लग लगता है तो उसको खोलेंगे। सोले की गोटी से दोस्तों आसानी से खोल देते। उसके बाद में अपन ने एक जुगाड़ बना रखा है तो जुगाड़ केप तो सही है यार, इसका चेंज करवाएगा कल। हाँ जी, ये पानी कैसे आ रहा है इसमें? पता नहीं भैया। राम राम। तो ये हर सर्विस में चेंज होते हैं ना ये। सर्विस पे चेंज करवा के आए हो तुम? पकड़ना है। सिलेक्ट की मुझे ही लग रही है कोशिश ना भाई, प्लग का ही है, बाकी तो ऐसा कुछ। क्योंकि एकदम आवाज कर गई थी। और कोई बाहर तो ऐसी नहीं जो कट जाए सीधा निकलते, इतनी मजबूती दे रहे हैं। और पहले क्या था साहब ने BS3 के साथ जो कोई मिस टाइम हो तो मैं तो कर लूँगा।
पहले ये एक को सोल आउट करते हैं, हाँ हाँ उसके बाद में चारों को चेक लो, कर या लेंगे ना। तुमका फायदा हम परेशान हो जाए, सही नहीं है। जैसे आ रहा है